कि नमस्कार दोस्तो नाम अनर सेठ है जैसे की बताया रवी सर ने और हाली में वीडियो आई सबने बहुत प्यार दिया उसको तो जिसके लिए लिखी थी जिस लड़की के लिए जिस दिन उसने वीडियो देखी उसने मैसेज करा मुझे कि देखी तुमारी वीडियो मैंने तो मैंने का मुझे पता है सबने देखी है तो सबने काफी प्यार दिया सबको बहुत धन्यवाद देऊंगा और चाहूंगा कि इसको भी उतना ही प्यार मिले जितनी पहली वाली को मिला था तो आज के लिए जो लिखा है वो basically एक जंग है दिल और दिमाग के बीच कैसे दिल कहता है वो किसी को चाहता है और वापस भी लेने को मान जाता है पर जो दिमाग है वो डटा रहता है कि नहीं हम सक्त हैं और हम उसे वापस नहीं लेंगे तो पेश कर रहा हूं मेरी गजल कि अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ अब वापस मताना कि तुम्हें मुझे छोड़े हुए कुछ एक साल, तीन महीने और सोला दिन हो चुके हैं इस समय में हम और लड़कियों की बाहों में मधोश हो चुके हैं ये गलत नहीं है कि तुम्हारी याद आती नहीं है, हाँ लेकिन सुभो शाम आती नहीं है, अब मेरे पस कलम है, कागज है, तुम्हारी याद में शायरी है, दिल में बुच चुकी इस आग को, फिर से जलाना मत, अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ, मेरी जिन्दगी में वापसाना मत। कि अब तू किसी और से दिल लगा बेठी है, किसी और के लिए वो ही अर्मान सजा बेठी है, मैं जानता नहीं वो तुझ पर अपनी जान वारता है या नहीं, अब रकीब से अपने दिल की बाते छुपाना मत। जैसे रुलाया था मुझे उन सर्द रातों में किसी और को रुलाना मत। जैसे मुझे कभी तड़पाया था तुमने किसी को तड़पाना मत, अब मैं तुम्हे भुला चुका हूँ, मेरी जिन्दगी में वापसाना मत। मुझे से बिछडने के बाद तुने भी कई लोगों से वादे किये हैं, उनके साथ जीने मरने के इरादे किये हैं, पर शायद हम दोनों जैसा इश्क तुझे एक बार ना हो, मेरे जैसा अब कोई तेरा दिलदार ना हो, तुझे तेरे बेवफा हो जाने पर कोई जान देने को तैयार ना हो इसी लिए कहता हूँ उसे अपने हातों से खाना खिलाना मत उसे अपने हातों की बनी चाय पिलाना मत उसको बाहों में लेकर अपनी मुलाया मुंगलियों से उसके बालों को सहलाना मत जिस कदर मुझे बर्बाद किया था कभी किसी और को बर्बाद कर जाना मत अब क्योंकि मैं तुम्हें भूल चुका हूँ मेरी जिन्दोगी में वापसाना मत पर फिर मिल जाओ कभी किसी कोने में तो सोचकर हमारा इश्क मत लग जाना रोने में क्योंकि शायद गलती तुम्हारी थी हमारे जुदा होने में अपने आपको सही साबित करने के लिए गलतियों को समझाना मत मेरी आखों में अगर अब आखे डालोगी तो इन आखों को चुराना मत जैसे गले लगाया करती थी मुझे पहले फिर से गले लगाना मत इस सक्त बन चुके लॉंडे को फिर से पिगलाना मत अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ, मेरी जिन्दगी में वापस आना मत, मेरी जिन्दगी में आना मत जैसे तुम्हें मिल चुका कोई और है अब, मैं भी किसी पर अब कुर्बान हूँ मैं भी अब किसी पे कुर्बान हूं तुम जैसी ना जाने कितनी लड़कियां अब मुझ पे महरबान है याद है वो मेशेज ना खोलती थी तुम जो मेरे अब सुन लो मेपस लड़कियों के अनसीन मैसेजिस की दुकान है मुझे देखकर किसी और के साथ अब पच्टाना मत सदाए देना, चीखना, चिलाना मत अब मुझे उसे चूमते देख, अपनी आखों से आसू बहाना मत अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ, मेरी जिन्दगी में वापस आना मत याद कर वो वक्ट जब तेरे लिए शायरी लिखा करता था, तुझे हर जगा मशूर किया करता था, तुझ पर अपनी प्यार की सारी पूंजी लुटा दी थी, जिसके बदले में तुने मुझे बेवफाई की सजा दी थी इसलिए राय देता हूँ सबको, आप सब बैठे लोगों को राय दे रहा हूँ और जो सुन रहे हैं कि इसलिए राय देता हूँ सबको, अपनी जान किसी पे लुटाना मत, एक साधारन सी लड़की को खुदा बनाना मत, उसे पूजना मत, उसके सामने सर जुकाना मत, किसी क आपना इश्क सुविकार कराने के लिए उसके सामने गिडगडाना मत, प्यार प्रेम इश्क महबबत के नाम पे अपना कटवाना मत, अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ, तुम वापसाना मत, तुम वापसाना मत! शेर है कि पर अब तुझे खोने के बाद मैंने बहुत कुछ पा लिया है मानो जमाने ने तो गले से लगा लिया है तेरी तोहीन पे लिखी हुई शायरी अब लोगों को अच्छी लग रही है तेरी तोहीन पे लिखी हुई शायरी अब लोगों को अच्छी लग रही है तेरी बेवफाई के किस्से अब लोगों को सच्चे लग रहे हैं कोई पूछे हमारे किस्से तो उन्हें जुटलाना मत उन्हें अपने WhatsApp पे किये जूटे कस्मे वादे पढ़वाना मत क्योंकि अब मैं तुम्हें भोल चुका हूँ तुम मेरी जिन्दगी में वापस आना मत दोस्तो ये तो था जो दिमाग कहता है कि वो सक्त है और वो किसी को वापस नहीं लेना चाहता पर दिल क्या कहता है दिल नर्म होता है सबका तो दिल क्या कहता है आखिर में पेश कर रहा हूँ कि आना हो वापस मेरी जिन्दगी में तो ज्यादा दिमाग लगाना मत हमें किसी और के वास्ते अब ठुकराना मत अब के आओ तो किसी और से किये हुए वादे निबाना मत तोड़के गई थी जैसे मुझे पहले कभी अब तोड़के जाना मत लगाती थी जो काजल उन नशीली आखों पे अब उन्हें अश्कों से बहाना मत इस सक्थ लॉंडे को जो कभी पिघलवा दिया था इस सक्थ लॉंडे को जो कभी पिघलवा दिया था फिर से सक्थ बनाना मत अब के आओ तो छोड़के जाना मत अब के आओ तो छोड़के जाना मत और मकता पेश कर रहा हूं कि अब के आओ तो खुद पे रोक लगाना मत अब के आओ तो हमें फिर से आजमाना मत अब वो वादे करके भूल जाना मत अब के आओ तो किसी से घबराना मत शर्माती थी जैसे पहले अब शर्माना मत अब के आओ तो बर्बाद करके जाना मत अब के आओ तो छोड़ के जाना मत और फिर भी रादा हो तुम्हार को हमें छोड़ के जाने का तन्हा फिर भी रादा हो तुम्हें हमें छोड़ के जाने का तन्हा तो खुदा के वास्ते मेरी जिन्दगी में वापसाना मत अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ तुम मेरी जिन्दगी में वापस आना मत अब तुम वापस आना मत